2 चुटकी हल्दी, आधा चम्मच दड़ा मिर्च पाउडर, आधा चम्मच। और इन तमाम मसालों की भुनाई मैं कर लूँगी, साथ थोड़ा सा पानी डाल के। ये हमारा आलू कीमा पक चुका है। अब सबसे आखिर में मैं डालूंगी बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें। ये हमारा मज़ेदार आलू कीमा तैयार है। मेरी बताई हुई रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।